आप सभी स्टूडेंट जो आरआरबी एनडीपीसी का टाइपिंग की तैयारी कर रहे थे, आप सभी का आरकेसी पर स्वागत है। और हम लोग आज एक इस वीडियो में चर्चा करना चाह रहे हैं कि आपका एग्जाम कल कैसा जाएगा। उस पर मैं एक एनालिसिस करने जा रहा हूं कि आपका परफॉर्मेंस जो कि आप जान रहे हैं, पर मैं उस पर कुछ कहना चाहता हूं कि आपका कैसा होगा। उसके लिए ये वीडियो बना रहा हूं और इसको अंत तक सुनिएगा, क्योंकि हर पॉइंट का बिंदु कुछ ना कुछ आएगा जो लास्ट तक आपको शो करेगा और लास्ट तक सुनाई पड़ेगा। तो आपको अपना बेस्ट देना है और उस बेस्ट देने के लिए आरकेसी ने जो स्पेशल टेस्ट करवाया था वो आपने दिया है और अंतिम समय तक दिया है। जिस एनालिसिस को मैं यहाँ सामने ला रहा हूँ कि आपका एग्जाम कल कैसा जा सकता है, उसी पे ये चर्चा होगी। और ये जो मैंने लिस्ट अभी यहाँ दिया है ये नेम पर इंडेक्स है कि A to Z, तो उसके हिसाब से मैं शुरू कर रहा हूँ। तो पहला एक स्टूडेंट है अभिषेक, जो सिलीगुड़ी से हैं। इन्होंने जो टेस्ट दिया था कल वो 1500 स्टॉक का मारे थे और 47 ईरर था, और जिसके चलते उनका जो रिजल्ट है वो -2। तो देखिए, ऐसा परफॉर्मेंस करने से तो भाई एग्जाम में पॉसिबल नहीं है, पर कोशिश आपको करना होगा। आप क्योंकि जा रहे हैं तो अपना बेस्ट देने का प्रयास कीजिएगा। मेरी तरफ से तो बस यही है, कोशिश बढ़िया कीजिएगा, ईरर को कंट्रोल कीजिए तो हो सकता है आपका काम बन जाए। दूसरा है आदित्य राज फ्रॉम गांधीधाम। इन्होंने देखिए ये 1496 स्टॉक्स मारे हैं और 15 ईरर है, जिसके चलते इनका 30 का स्पीड आया। ठीक है, तो ये जो चीज है कि अगर आप ईरर को कंट्रोल करते हैं तो आपका स्पीड देखिए 30 आ रहा है, एक टेस्ट में आपका -1 है। तो ये जो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको जो परफॉर्मेंस है उसको अपना बेस्ट देना है। और बेस्ट देने का तरीका बस वही है कि आपको स्टॉक्स और ईरर दोनों को कंट्रोल करना है। अगर वो दोनों कंट्रोल करेंगे तो हो सकता है कि आपका एग्जामिनेशन हॉल में पास में नाम आ जाएगा। क्योंकि ये 1496 स्टॉक्स मुझे नहीं चाहिए, मुझे चाहिए 1500 एंड एबव। 1500 भी अगर मार लेंगे और 15 ईरर होगा तो आप पास करेंगे, ये मेरा गारंटी है। इसलिए आदित्य राज अपना बेस्ट दे के निकलना और प्रयास करना अपना बेस्ट देने का। अजीत कुमार फ्रॉम सीकर, इन्होंने 1466 स्टॉक मारा है पर ईरर जाता है, आप स्टॉक्स कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए दिक्कत है और बहुत कम चांस है कि आप कवर कर पाएंगे। क्योंकि जो आदमी यहां कवर नहीं कर सकता तो वो एग्जाम हॉल में कैसे करेंगे। तब भी कोशिश कीजिएगा, मैं आपको बस यही सजेशन दूंगा, आपका कोशिश ही आपको कुछ कर सकता है, बाकी तो जो है सो आपने मेहनत किया। अजीत मंडल फ्रॉम तेजपुर, इन्होंने भी स्टॉक्स मारा है 1266, 1248, 1258। तो इतने स्टॉक से अजीत मंडल काम नहीं हो पाएगा, जो है सो मैं स्पष्ट बता रहा हूं। और इससे हल्का टेस्ट रेलवे दे भी नहीं सकता है, क्योंकि जो मैंने ये स्पेशल टेस्ट करवाया है ये एकदम एज पर रेलवे है और एज पर रेलवे के टेक्स्ट जो वर्ड वो कंटेंट यूज करते हैं वैसा है। तो बस कोशिश कर सकते हैं, मैं कह नहीं सकता कि क्या आपका कवर होगा। आकाश फ्रॉम कोलकाता, 1857 स्टॉक्स, 17 ईरर। तो ओवरऑल जो आपका स्टॉक्स और ईरर है उसके चलते आपका देखिए 37 का नीड बना और एनी हाउ आप वहां पास कर रहे हैं, कोई आपको दिक्कत नहीं होगा और अपना बेस्ट देके निकलना है। बस यही सोचना है कि अपना बेस्ट देना है और उस बेस्ट देने के लिए आपको जितना भी ताकत लगाना पड़ेगा लगाइएगा, धैर्य पूर्वक मारिएगा, हड़बड़ाहट के साथ नहीं, अपना धैर्य पूर्वक वहां टेस्ट देना है। आकाश फ्रॉम कोलकाता, ओके। ये अमरजीत कुमार गुप्ता फ्रॉम पटना, 1822 स्टॉक्स है, 10 ईरर, ओवरऑल स्पीड इनका 36 का बना और आप आरआरबी एनटीपीसी पास है। तो ये देखिए ये मोरल बूस्टअप है जो आपको शो कर रहा है कि नहीं हम कवर कर सकते हैं और आपका एकदम अच्छा से जाएगा। बस धैर्यपूर्वक टेस्ट दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। अब है ये अमरजीत गुप्ता, दूसरा टेस्ट भी आपने दिया था, 1797 स्टॉक्स है, 14 ईरर है। तो ओवरऑल आपका जो नेट डब्ल्यूपीएम बन रहा है वो 36 का है, तो एकदम बढ़िया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, तो अच्छे से दीजिएगा। अमित कुमार फ्रॉम पूर्णिया, 2032 स्टॉक्स है, 30 ईरर, 2051 स्टॉक्स है, 13 ईरर और 1952 स्टॉक्स है, 14 ईरर। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है और आपका टाइपिंग भी बहुत अच्छा जाएगा, कोई अकबकाहट नहीं है, एकदम धैर्यपूर्वक दीजिएगा और अपना बेस्ट देके निकलिएगा, ठीक है। अमित पूर्णिया। अमन ज्योति दत्ता गुवाहाटी, 2658 स्टॉक्स, बहुत बढ़िया स्पीड है अमन ज्योति और आपका ईरर का रेशियो भी कम है। और बस ये देखिए एक चीज ध्यान रखिएगा कि एग्जाम हॉल में हड़बड़ाहट में तेजी से मत मारिएगा, ये 53 की जरूरत नहीं है, इन्हें 25 की जरूरत है जो आपका परफॉर्मेंस बोल रहा है। तो थोड़ा सा धैर्यपूर्वक मारिएगा स्टार्टिंग से ही, तो बहुत अच्छा जाएगा। बेस्ट ऑफ लक, बहुत बढ़िया। अनूप बस्तिया फ्रॉम गुवाहाटी, 1499 स्टॉक्स, देखिए
बॉर्डर लाइन पर भी हैं और अच्छा मार भी रहे हैं, ठीक है ना। तो आप क्या है कि मेरे हिसाब से मैं जैसा समझ रहा हूँ कि आप 1500 स्टॉक्स वाला यहाँ फिक्स करके आप मार रहे थे, जिसका नतीजा है कि आपका स्टॉक्स भी बहुत अच्छा मेंटेन है और ईरर भी बहुत अच्छा मेंटेन है। और ये मैं गारंटी देता हूँ कि आप आराम से टैपिंग निकाल लीजिएगा, बस धैर्यपूर्वक मारिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। बहुत बढ़िया। अनूप वैसे फ्रॉम गुवाहाटी। अनुराग गोरखपुर 1472 स्टॉक्स 31 ईरर। देखिए स्टॉक्स भी पूरा नहीं हो पा रहा है और ईरर भी ज्यादा है, तो प्रयास कीजिएगा एग्जाम हॉल में धैर्यपूर्वक मारिएगा और अच्छे से मारिएगा। ईरर को कंट्रोल करेंगे तो हो सकता है कि आपका काम बन जाएगा, अगर ईरर कंट्रोल नहीं करेंगे तो मुश्किल है। अनुराग कलिटा फ्रॉम जोरहट 2075 स्टॉक्स है, 9 ईरर है, 42 का स्पीड है, बहुत बढ़िया है। पर आपने मात्र एक टेस्ट मारा स्पेशल का, खैर कोई बात नहीं, हो सकता आपके पास टाइम नहीं होगा, पर आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। धैर्यपूर्वक मारिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, एकदम फर्स्ट क्लास जाएगा आपका टाइपिंग। अशराफ उस्मानी आगरा 2270 स्टॉक्स 21 ईरर 45 का स्पीड। तो ओवरऑल जो आपका परफॉर्मेंस है आपका भी बहुत अच्छा है, स्पीड भी अच्छी है और ईरर का रेशियो थोड़ा सा और कंट्रोल करेंगे तो उम्मीद है कि वहां और अच्छा होगा, ठीक है। अब ये अशेष फ्रॉम धौलपुर 1600 स्टॉक्स 20 ईरर। देखिए 1600 स्टॉक्स मार करके हम फेल कर रहे हैं, अब 1599 स्टॉक्स और ईरर अगर कम कर रहे हैं तो हम पास कर रहे हैं। आपने 1751 स्टॉक भी मारा है पर ईरर का रेशियो 38 है। तो मैं ये बार बार समझा रहा हूं और सभी को बता रहा हूं, तेज मार के ये टाइपिंग नहीं निकलेगा, ये स्लो मार के टाइपिंग निकलेगा। आप खुद देख लीजिए कि 1751 में आप फेल कर रहे हैं, अब 1599 में आप पास कर रहे हैं। तो इसलिए मेरा यही सजेशन होगा कि एग्जामिनेशन हॉल में अच्छे से और धैर्यपूर्वक मारिएगा, उम्मीद है कि आपका एग्जाम अच्छा जाएगा और बहुत बढ़िया जाएगा, ठीक है। आशीष कटिहार 2315 स्टॉक्स 42 ईरर। क्या फायदा ऐसा टेस्ट मारने का, बताइए आप, कि आप इतना तेज स्पीड मार रहे हैं और ईरर का रेशियो इतना ज्यादा है कि आप फेल कर रहे हैं। अभी तक मैं जितना भी रिजल्ट के बारे में बोल रहा हूं कोई भी इतना स्टॉक्स नहीं मारा है पर वो पास कर रहा है और आप 2315 स्टॉक मार के फेल कर रहे हैं। इसलिए मेरे आपको बेस्ट सजेशन होगा कि स्लो मारिएगा तो आपका काम हो जाएगा, ये तेज में आपका काम नहीं होगा। आशीष कटिहार स्पीड स्लो करके मारना तो काम बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा, कोई भी पास नहीं करा सकता आपको। इसलिए मेरा बेस्ट सजेशन है स्पीड स्लो करना और अपना बेस्ट मारना, ईरर को कंट्रोल करना, नहीं तो कोई काम नहीं देगा। आयुष कुमार फ्रॉम पटना 2034 स्टॉक 16 ईरर, बहुत बढ़िया है। 1948 स्टॉक 9 ईरर, 1940 स्टॉक 10 ईरर, 1984 स्टॉक 27 ईरर। देखिए स्टॉक्स और स्पीड दोनों यहाँ वेरी कर रहा है, पर आप देखिए कि इतना आप मार रहे हैं कि आपका स्पीड उसमें मेंटेन कर जा रहा है। पर मेरा यही ध्येय होगा कि थोड़ा सा स्लो करके मारिएगा, आपका बेस्ट होगा। बीबी फ्रॉम गुवाहाटी 1869 स्टॉक्स 45 ईरर, फेल कर गए। क्या फायदा उस 1869 स्टॉक्स मारने का, कोई फायदा नहीं है। आपको मेरा बेस्ट सजेशन होगा कि 1600 ही मारिए और ईरर कंट्रोल कीजिए, आप काम हो जाएगा, आपका पास में चले जाएंगे। नहीं तो ये 1869 स्टॉक्स मार के भी आपको कोई फायदा नहीं होगा। फिर ये भार्गव देखा गुवाहाटी 1500 स्टॉक्स 310 ईरर। ये देखिए सबसे बेस्ट यही चीज है कि ईरर कंट्रोल में है, स्टॉक्स मेंटेन कर रहे हैं और 30 का स्पीड लेके बैठ रहे हैं। ये इसी को बोलता है, ये मिनिमम में आपका पास है, ये बहुत बड़ा बात है। बहुत बढ़िया, कीप इट अप और प्रयास कीजिएगा एग्जाम हॉल में 1500 1550 जितना जा सके ईरर कंट्रोल करके मारिएगा, एकदम अच्छा आपका जाएगा। भुवन नाथ फ्रॉम हो जाई 1489 स्टॉक्स 72 ईरर। कोई उपाय नहीं है, कोई उपाय नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपका स्टॉक्स भी कवर नहीं करा और ईरर का रेशियो बहुत ज्यादा है, जो कि पॉसिबिलिटी नहीं है। विशाल भौमिक अगरतला 1990 स्टॉक्स 20 ईरर, ओवरऑल पास हैं। तो ये जो चीज है कि थोड़ा सा अगर ईरर को कंट्रोल करके चलेंगे तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है, और बहुत बढ़िया है। शुरू से ही कंट्रोल करके चलिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। विशाल गोपी अलीपुर द्वार 1401 स्टॉक्स 1362 स्टॉक 1422 स्टॉक्स। ऐसे में नहीं काम बनेगा, क्योंकि मिनिमम रेलवे को चाहिए 1500 मिनिमम, तो आप स्टॉक्स से भी नहीं हो पा रहे हैं, ईरर पे भी नहीं कवर कर पा रहे हैं। तो आपको तो बस एक ट्रायल ले सकते हैं, अपना बेस्ट देने का प्रयास कीजिएगा, हो सकता है कि काम बन जाए। विश्वजीत बसक फ्रॉम दत्ती ग्राम 2777 स्टॉक्स, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर और बहुत अच्छा स्पीड है आपकी। ये आपका शो कर रहा है स्टॉक्स
और 15 इरर मात्र किए हैं और 56 का स्पीड है। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छा है विश्वजीत प्रसाद, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत अच्छा। बस प्रयास कीजिएगा एग्जाम हॉल में इसी तरीके से मार कर निकलिएगा। बिट्टू भाई फ्रॉम डेमजी 1500 स्टॉक्स 12 इरर पास, 1499 स्टॉक्स 12 इरर 30 है, बॉर्डर लाइन पे है, काम हो जाएगा। तो अपना बेस्ट दीजिएगा। एक आपका 424 है, हो सकता है कि आपने बीच में स्टॉप कर दिया, स्किप कर दिया, कुछ किया होगा, पर एग्जाम हॉल में ऐसा नहीं करना है, अपना बेस्ट देकर निकलना है और आप में वो क्षमता है, आप एग्जाम पास कर सकते हैं। इसलिए किसी भी तरीके में अपना बेस्ट देना, बस मैं यही बोल रहा हूं। और चंद्रशेखर पाल फ्रॉम भदोई 2565 स्टॉक्स 32 इरर, तब भी पास, क्योंकि आपने स्टॉक्स इतना ज्यादा मारा है कि ये इरर का वैल्यू भी उसके सामने फेल कर रहा है और रेलवे के हिसाब से आप पास कर रहे हैं। ठीक है, बहुत अच्छा है। प्रयास कीजिएगा कि थोड़ा सा इरर कम हो और स्टॉक्स भी कम करके मारिएगा, तो उम्मीद है कि आपका और अच्छा जाएगा। चंद्रशेखर पाल फ्रॉम भदोई 2425 20 इरर, ये देखिए कुछ ठीक था 49 का। देखते हैं जैसे ही स्टॉक्स कम किए और इरर का रेशियो कम किए तो ऑटोमेटिक स्पीड बढ़ गया। यही चीज चाहिए एग्जाम हॉल में, अपना बेस्ट देके निकलिएगा। दीपा दास फ्रॉम गुवाहाटी 1967 स्टॉक्स 16 इरर, ओवरऑल पास। फिर है दीपक चौकसे फ्रॉम चंदीवाड़ा 1839 स्टॉक 17 इरर पास, 1909 स्टॉक्स 14 इरर पास। तो यही चीज है कि स्टॉक्स और इरर अगर कंट्रोल करेंगे कोई दिक्कत नहीं होगा। दीपक कुमार फ्रॉम पटना 1635 स्टॉक्स 23 इरर, फेल कर गए। दीपक कुमार पटना 1651 स्टॉक 18 इरर, पास कर गए। दीपक कुमार 1658 स्टॉक्स 12 इरर, पास कर गए। तो वही है कि थोड़ा सा स्पीड स्लो करके मारिएगा, आपका बेस्ट होगा और धैर्य पूर्वक मारिएगा, क्योंकि ये जो वाइब्रेटिंग है इरर का, ये बहुत बड़ा गड़बड़ बात है। क्योंकि स्पेशल टेस्ट में मैं सबको बोला था कि अपना बेस्ट देके निकलना, कोई अबकाहट नहीं होना चाहिए, पर ये जो अबकाहट है ये दिख रहा है, पर प्रयास कीजिएगा अपना बेस्ट देने का, उम्मीद है कि आपका अच्छा होगा। धनंजय कुमार फ्रॉम बेन 2158 स्टॉक्स 44 इरर, कोई काम नहीं देगा धनंजय कुमार। स्टॉक्स को कम कीजिए, इरर का रेशियो घटाइए, तभी काम होगा, ऐसे कोई उपाय नहीं है। इतना तेज मारने से भी क्या फायदा जब हम फेल कर जाएंगे। हम 2000 ही मारेंगे, इरर कंट्रोल करेंगे, वो हमारा काम देगा। देख रहे हैं, एक में 2237 स्टॉक है, जैसे ही इरर आपका घटा तो देखिए आपका पास में रिजल्ट आ गया। तो इरर को अगर घटा के नहीं चलेंगे तो ऐसे नहीं काम होगा, आपको स्टॉक्स को मेंटेन करना होगा, इरर को मेंटेन करना होगा, तब जाके काम बनेगा। तेज मार के नहीं करना है, धीरे मारिएगा और अपना बेस्ट एक्यूरेसी दीजिएगा, उम्मीद है कि आपका और अच्छा जाएगा। दिव्यांशु कुमार फ्रॉम पटना 2123 स्टॉक 10 इरर 42 का स्पीड। फिर है 2295 स्टॉक्स 8 इरर 46 का स्पीड। फिर है 2145 स्टॉक्स 11 इरर 43। तो यही चीज है और यही चीज एग्जाम में होना चाहिए, अपना बेस्ट देकर निकलना, बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं होगा। गौतम कुमार फ्रॉम नवादा 2164 स्टॉक 14 इरर, पास है। फिर है आपका 2237 स्टॉक 20 इरर 45। तो यही चीज चाहिए आपको, और एग्जाम हॉल में भी ऐसे ही देकर निकलिएगा और अपना बेस्ट कीजिएगा, उम्मीद है कि आपका बहुत बढ़िया जाएगा। हैदर अली फ्रॉम ढाका 1711 स्टॉक्स 19 इरर, पास। स्टॉक्स भी बढ़िया है और स्पीड को, इरर को भी मेंटेन किए हैं, इसलिए आपका काम होगा। 1852 स्टॉक्स 6 इरर, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से अपना टेस्ट दीजिएगा, वहां भी एकदम अच्छा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। हैकर यादव व्यारा 1539 66 इरर, 1497 19 इरर, 1478 19 इरर। तो भाई देखिए, स्टॉक को मेंटेन करके अगर इरर मेंटेन करेंगे तो आप पास कर सकते हैं, बॉर्डर लाइन पे है। कोशिश कीजिएगा अपना बेस्ट देने का, हो सकता है काम आपका बन जाए। हितेश चौहान फ्रॉम लखनऊ 1799 13 इरर, पास। 1797 9 इरर, पास। तो ये जो चीज है कि स्टॉक्स और इरर को मेंटेन करके चलता है, उसको एग्जाम हॉल में कोई दिक्कत नहीं होगा, एकदम बेस्ट देके निकलना है और अपना बेस्ट बनाना है। अंतिम में कुछ सेंटेंस बोलूंगा, उसको और ध्यान से सुनना। इंद्र कुमार दास धनबाद 1498 स्टॉक्स 9 इरर, बॉर्डर लाइन पे हैं। ऐसे में अगर करेंगे तो पास हो सकते हैं, और प्रयास कीजिएगा कि आपको एग्जाम हॉल में रीटाइप का ऑप्शन मिलेगा। ये 1498 जो रुका है, इसको 1500 1550 लेके जाइएगा, आपका बेस्ट होगा और अपना बेस्ट देके निकलना। इंद्र कुमार दास धनबाद। जसवंत लोढ़ा 3 सुखिया 1460 स्टॉक्स 10 इरर। प्रयास कीजिएगा जितेंद्र, आप स्टार्टिंग से ही तेज मारने का,
क्योंकि अगर ये आपका 10 मिनट में 1460 है तो अगर कल एग्जाम हॉल में स्लो मारेंगे तो आपका काम नहीं होगा। प्रयास कीजिएगा अपना बेस्ट देने का, तेज मार के निकालने का, ठीक है। जयदीप पॉल जी सिलीगुड़ी 2110 स्ट्रोक 38 ईरर, कोई काम नहीं देगा भाई जयदीप। ये मेरा बेस्ट सजेशन है कि स्पीड को थोड़ा सा स्लो करके एग्जाम हॉल में मारना और ईरर को 15-20 के नीचे लाना, तो आपका काम बनेगा। नहीं तो तेज मारने से कोई उपाय नहीं है, आपका काम नहीं हो पाएगा ऐसे में, आप फेल कर जाएंगे इतना मार के। 1600-1700 ही मारिए पर बेस्ट मार के निकलिएगा। ये है JJKH, क्या नाम है, बहुत बढ़िया। सिक्कारे फ्रॉम 1599 स्ट्रोक्स 15 ईरर पास कर गए, 1600 स्टॉक्स 9 ईरर पास कर गए, 1595 6 ईरर पास कर गए। तो यही चीज चाहिए कि अगर स्लो करके मारेंगे और अगर ईरर को कंट्रोल करके रखेंगे तो उम्मीद है कि कोई भी रोकने वाला नहीं है। बहुत बढ़िया है, कीप इट अप। ये है जोखर ज्योति फ्रॉम गुवाहाटी 1650 स्टॉक्स 33 ईरर, 1598 स्टॉक्स 24 ईरर। तो अगर ईरर को कंट्रोल करेंगे तो आपका काम बनेगा, नहीं तो ऐसे काम नहीं बनेगा। आप 1550 ही एग्जाम हॉल में मारिएगा, पर अगर ईरर को कंट्रोल करके मारेंगे तो आप पास कर जाएंगे। तो मेरा बेस्ट सजेशन आपको रहेगा शुरू से ही ईरर को कंट्रोल करके मारिएगा। प्रयास कीजिएगा 1550 ही हो, 1550 ही हो, पर ईरर कंट्रोल में रहेगा तो आप पास कर जाएंगे। ज्योति भौमिक अगरतला 2239 स्टॉक 17 ईरर पास। मैं स्टॉक्स और ईरर देख के भी ये ऑटोमेटिक फील होता है कि आदमी पास कर जाएगा कि फेल करेगा। 1499 स्टॉक्स 11, आप पास करेंगे, बस एग्जाम हॉल में बढ़िया से दीजिएगा, क्योंकि स्टॉक्स आपका कंट्रोल है, ईरर आपका कंट्रोल है। फिर है 1422 स्टॉक 21 ईरर। तो देखिए अगर एग्जाम हॉल में हल्का पैसेज मिला तो आप पास कर सकते हैं, इसलिए प्रयास कीजिएगा अपना बेस्ट देने का और धैर्य पूर्वक मारिएगा, एकदम अच्छा जाएगा। यह करमवीर कुमार सिंह फ्रॉम समस्तीपुर 1521 ईरर। भाई ठीक है, स्टॉक्स मेंटेन है, ईरर कंट्रोल नहीं है आपका। अगर ईरर कंट्रोल नहीं करेंगे तो कहां से होगा। और जैसा मैं समझ रहा हूं कि आपका क्या है कि 10 मिनट पूरा कंज्यूम होता है इस टेस्ट में, अगर वैसा है तो अपना स्टार्टिंग से ही अपने मोशन में लेके चलिएगा और ईरर को कंट्रोल करके चलिएगा, तब काम होगा, नहीं तो नहीं काम हो पाएगा। करण फ्रॉम मथुरा 1540 स्टॉक 8 ईरर, बहुत बढ़िया करण। फिर है 1781 स्टॉक 0 ईरर, ये आपका आज का बेस्ट है और आपने अपना मोरल बूस्ट करके आप जा रहे हैं। ये बहुत बड़ा बात है कि आज के स्पेशल टेस्ट में आपने 0 ईरर किया है, बहुत बढ़िया। बहुत ऐसे ही हम टेस्ट में देके निकलिएगा, बहुत बढ़िया जाएगा। कौशलेंद्र कुमार तेल्हाड़ा 1600 स्टॉक 17 ईरर, 1600 स्टॉक 13 ईरर। तो ये जो चीज दिख रहा है कि हम स्टॉक्स भी मेंटेन कर रहे हैं और ईरर भी मेंटेन कर रहे हैं, इसका आपको फायदा एग्जाम हॉल में मिलेगा और आपका बेस्ट होगा और आपका बेस्ट जाएगा भी। किशन वडवानी ग्वालियर 26 से 35 स्टॉक 44 ईरर, बॉर्डर लाइन पे है भाई, ऐसा काम नहीं करना। इतना तेज स्टॉक्स है, इतना ज्यादा ईरर नहीं चलेगा, थोड़ा सा कम करना, ठीक है। भले ही यहाँ पास कर जा रहे हैं पर एग्जाम हॉल में वैसे नहीं करना है। आप 2200-2300 ही मारिए और ईरर को कंट्रोल कीजिए, ईरर 20-22 रखिए ना, बहुत अच्छा होगा, ठीक है। तो अपना ईरर को कंट्रोल करके मारिएगा। ये है कोइजियम जेमेका इम्फाल 1799 स्टॉक्स 33 ईरर। भाई अपने स्पीड को स्लो कीजिए और अपना बेस्ट मार के निकलिए, कोई फायदा नहीं 1800 मारने का, 1700 मारने का, ठीक है। 1500 मारिए, 1600 ही मारिए, पर ईरर कंट्रोल करके मारिए, आपका काम हो जाएगा। एग्जाम हॉल में यही ध्यान रखना कि ईरर को कंट्रोल करना है, स्टॉक्स ईरर दोनों। 1600 का आपको मैं टारगेट दूंगा एग्जाम के लिए, 1550 का दूंगा, पर ईरर को कंट्रोल करके मारना, आपका काम हो जाएगा। कृष्ण कुमार फ्रॉम गुवाहाटी 1815 ईरर, एकदम पास होंगे। यही चीज वहां एग्जाम में भी मारना है और एकदम ऐसे ही मारकर निकलना, कोई रोकने वाला नहीं है। कृष्णकांत निशाबाद फिरोजाबाद, आप क्या है कि देखिए 1499 38 ईरर, 1486, मतलब कि आप किसी भी तरीका से पहुंच रहे हैं, पर स्टॉक्स और ईरर का जो रेशियो का जो है वो मैच नहीं कर रहा है और एज पर रेलवे आप फेल कर जा रहे हैं। तो अपना बेस्ट देने का प्रयास करना ईरर कम करने का हो सकता है कुछ काम बने, ऐसे में कुछ भी नहीं कर सकता। आपका परफॉर्मेंस जब हमारे स्पेशल टेस्ट में इस प्रकार से है तो वहां पर तो भाई ऐसा ही टेस्ट मिलेगा, कोई इससे हल्का नहीं मिलने वाला है और इससे हल्का सोचना भी नहीं कि हमारे स्पेशल टेस्ट में वहां हल्का मिल जाएगा, बहुत रेयर चांस है, 0.001%। इसलिए अपना बेस्ट देने के लिए शुरू से ही अपना मोशन बना के रखना, तभी काम बनेगा। कृष्णकांत फ्रॉम निशाबाद फिरोजाबाद, वही चीज है, कंट्रोल करिएगा तभी होगा। कुमम संजीत सिंह फ्रॉम इम्फाल 1999 स्टॉक्स 10 ईरर, बहुत बढ़िया। 1952 स्टॉक 9 ईरर, बहुत बढ़िया।
तो इसी प्रकार से मारना एग्जाम हॉल में, अपना बेस्ट दे के निकलना, और मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, आपका बेस्ट जाएगा भी। कुमार सौरभ कटिहार 1401 स्ट्रोक, 1410 स्ट्रोक। देखिए कुमार सौरभ, ऐसे भी आपका कवर नहीं हो पाएगा, तो प्रयास करना कि स्टार्टिंग से ही मौसम बना के चलना और हीरे को कंट्रोल करके चलना, फास्ट टाइप और लेट सबमिट, बस मैं यही बोलूंगा। बाकी आपका कोई उपाय नहीं है कि कवर कर पाएंगे, इसलिए कोशिश करना है अपना बेस्ट देके निकलने का। कुणाल कुमार फ्रॉम न्यू एरिया नवादा 1740 स्टॉक्स मार रहे हैं और इरर का कंट्रोल नहीं है, क्या फायदा। 1686 स्टॉक्स मार रहे हैं, इरर कंट्रोल नहीं है। मैंने आपको पहले भी बोला था कि अपना इरर कंट्रोल करना, नहीं तो कोई काम नहीं देगा। अब मेरे बोलने का भी आप पे कोई फायदा नहीं पड़ा, ये बहुत बड़ा बात है कि इतना पास में रह के भी हम लोग कंट्रोल नहीं कर पाए। तो स्टॉक्स अभी भी एक लास्ट आपको ऑप्शन बोल रहा हूं, एक लास्ट सजेशन दे रहा हूं कि अपना बेस्ट देने के लिए स्टॉक्स को कम करना, इरर को कंट्रोल करना, तभी काम बनेगा, ऐसे काम नहीं बनेगा। ये बेस्ट सजेशन है, स्टॉक्स कंट्रोल करो, इरर कंट्रोल करो। इतना तेज मारने का क्या फायदा। हम 1515 मारेंगे और इरर अगर 10-12 होगा पास कर जाएंगे, नहीं तो ऐसे कोई उपाय नहीं है। मैं आपको बेस्ट सजेशन दे रहा हूं, स्पीड स्लो करके मारना, काम आपका हो जाएगा। ऐसे ही अगर मारेंगे नहीं काम होगा, स्पीड स्लो, ठीक है। कुंदन कुमार फ्रॉम नवादा 1621 स्टॉक 102 हीटर, 1530 स्टॉक 57। तो भाई इतना तेज मारने का क्या फायदा। सारे नेट रिजल्ट आपके माइनस में है। मैंने आपको पहले भी बार बार बोला कि भाई इरर को कंट्रोल करो। स्टॉक्स ठीक है, अब टच हो गया, पर इरर कंट्रोल नहीं है, ये बहुत बड़ा बात है, ठीक है। देखिए कोशिश कीजिए, अब तो बस यही है कि एग्जाम हॉल में मेंटेन करके चलना, शुरू से ही इरर को फास्ट टाइप करना, इरर को कंट्रोल करके चलना, तभी काम बनेगा। 111 कुंदन कुमार सिंह फ्रॉम सारण 1462 स्टॉक 292। भाई ऐसे में नहीं काम बनेगा। लक्ष्मी कुमार गुप्ता राउरकेला 1595 स्टॉक 18 इरर। लक्ष्मी गुप्ता आपको यही एक सजेशन है कि थोड़ा सा इरर को कंट्रोल करके चलना शुरू से ही, तो हो सकता है कि आपका काम बन जाएगा। मनीष कुमार फ्रॉम भागलपुर 2190 स्टॉक 38 इरर। मनीष आप खतरे में हैं। खतरे में इसलिए हैं कि आप तेज मार रहे हैं और इरर को कंट्रोल करके नहीं चल रहे हैं। तो मेरा बेस्ट सजेशन होगा कि 1600-1700 कोई टारगेट लेना, पर इरर को कंट्रोल करके चलना, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। नहीं तो तेज मारने में क्या है कि आपका इरर का रेशियो ज्यादा, आपको लग रहा हो कि भाई हम ज्यादा तेज मारेंगे, ज्यादा स्टॉक्स करेंगे, काम हो जाएगा, पर मेरे हिसाब से यही लग रहा है कि इरर को कंट्रोल करके चलोगे तो काम होगा, नहीं तो बहुत मुश्किल होगा एग्जाम हॉल के प्रेशर में। मनीष कुमार फ्रॉम दरभंगा 1732 स्टॉक 20 इरर, ठीक है, इतना चलेगा, बहुत बढ़िया। मनीष कुमार दरभंगा 1827 स्टॉक्स 35 इरर। देखिए जैसे इरर बढ़ा फेल कर गए। आप क्या है, लगे हुए हैं स्टॉक्स को बढ़ाने में, तो ऐसे नहीं होगा, इरर को भी कंट्रोल करना है। 1600-1700 ही मारिए, पर इरर कंट्रोल करके मारिए, तब काम होगा, नहीं तो ऐसे कहीं काम बनेगा। मनीष कुमार फ्रॉम ओबरा औरंगाबाद 1760 स्टॉक 15 इरर, पास कर गए। 1811 स्टॉक्स 13 इरर, पास कर गए। 1705 स्टॉक 13 इरर, पास कर गए। एक टेस्ट में आपका 1480 है और आपने उस टेस्ट को दोबारा मारा, जो कि मैं कभी भी ऐसा किसी को नहीं बोलता हूं कि कोई भी टेस्ट को दोबारा नहीं मारिए, ठीक है। तो प्रयास करना है अपना बेस्ट देने का, क्योंकि आप में वो क्षमता है कि आप टेस्ट निकाल सकते हैं, तो अपना बेस्ट देके निकलना, बस यही मेरा ये है, ओके। अब है एमडी अफ्ताब कटिहार 1948 स्टॉक्स, भाई 20 इरर, पास कर गए। 1924 23 इरर, पास कर गए। 1959 18 इरर, पास कर गए। 1817 28 इरर, फेल कर गए। तो इरर को कंट्रोल करके चलना है। स्पीड आपका बहुत अच्छा है, इरर को 15-16 तक लेके जाना और शुरू से ही कंट्रोल करके चलना इरर को, तो उम्मीद है कि आपका काम हो जाएगा और अपना बेस्ट देके निकलना। आप में वो क्षमता है कि आप पास कर सकते हैं और पास करेंगे भी। मिथिलेश झा फ्रॉम पटना 1604 स्टॉक 17 इरर, पास कर गए। फिर देखिए 1562 स्टॉक 30 इरर, फेल कर गए। 1557 स्टॉक 42 इरर, फेल कर गए। तो भाई मेरे जब इतना हल्का टेस्ट में आपका ऐसे हो रहा है तो कैसे काम चलेगा। तेज नहीं मारना है, प्रयास करिएगा शुरू से ही इरर को कंट्रोल करके चलने का, ठीक है, तब काम बनेगा। मोन्टू बोरो फ्रॉम गुवाहाटी 1519 स्टॉक इरर है 40। तो भाई अगर इरर को कंट्रोल करके नहीं चलेंगे तो ऐसे में दिक्कत होगा, ठीक है। इरर को शुरू से ही कंट्रोल लेके चलना, तब काम बनेगा, ऐसे नहीं काम बन पाएगा, क्योंकि आपको जितना भी टेस्ट स्पेशल आया है किसी में भी आप पास नहीं कर पा रहे हैं। तो बस वही प्रयास करिएगा अपना बढ़िया देने का। नवीन रंगपारा, कोशिश करना भाई फास्ट टाइप करने का, क्योंकि ऐसे आपका कंट्रोल नहीं होगा।
जितना ताकत है लगा के मार देना, होना नहीं होना तो बात का चीज है। नीरज कुमार मीना फ्रॉम वडोदरा 1719 स्टॉक 19 सीरियल पास कर गए, 1756 स्टॉक 15 सीरियल पास कर गए। तो बस इसी जोश और इसी दम के साथ मारना और वहां एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा, कोई रोकने वाला नहीं है। निभा कुमारी फ्रॉम नवादा 1499 स्टॉक्स 39 सीरियल। ऐसे थोड़ी होगा काम, इतना ईरर होगा तो कहां से काम बनेगा। शुरू से ही कंट्रोल करके चलना और अपना बेस्ट देकर निकालने का प्रयास करना, बाकी तो अब आपका एग्जाम हॉल में ही क्लियर होगा। निधि राज फ्रॉम दामो 1604 22 सीरियल। तो भाई निधि प्रयास करिए, 1510 ही मारेंगे, 1520 ही मारेंगे, पर ईरर जो है 15 के नीचे लाइए। हो सकता है कि आपको एग्जाम हॉल में पास भी कर जाए वहां जब हाफ ईरर का जो सिम्टम है, ठीक है। तो प्रयास कीजिएगा अपना बेस्ट देने का। मैंने 4 स्पेशल टेस्ट लिया, आपने मात्र 1 टेस्ट मारा, ये कितना बड़ा बात है कि आपके पास टाइम नहीं है मारने के लिए। बहुत बढ़िया। निखिल फ्रॉम इटावा 1321 स्टॉक्स। निखिल शुरू से ही पूरा ताकत लगा के मारना, ऐसे मारेंगे तो नहीं आपका स्टॉक्स पूरा होगा, जितना ताकत होगा लगा लेना। ओम फ्रॉम लखनऊ 1998 स्टॉक्स 21 सीरियल पास, 1989 स्टॉक्स 32 सीरियल फेल, 1992 स्टॉक्स 32 ईरर फेल। तो भाई मेरे ओम शुरू से ही प्रयास करना ईरर कंट्रोल करने का। आप 1600-1700 ही मारना, कोई फायदा नहीं है 1900 मारने का। क्या फायदा है उतना तेज मारने का जब हम फेल कर गए। तो शुरू से ही कंट्रोल करना कि 1600-1700 तक ही कर पाए, ठीक है। पर्वतिया हजर वैरी गुवाहाटी 2111 स्टॉक्स 21 ईरर पास, 1875 स्टॉक्स 51 ईरर फेल, 1860 स्टॉक्स 34 ईरर फेल। तो ये स्पेशल टेस्ट में जब इस प्रकार से है और आपने एक ही टेस्ट को 3 बार मारा, प्रयास किया आपने कि हाँ देखते हैं कितना बढ़िया कर सकते हैं, तो यही कोशिश करके जो आपने लास्ट वाला जो मारा है, जो 2111 स्टॉक से 21 ईरर है, उसको मेंटेन करना और प्रयास करना एग्जाम हॉल में थोड़ा सा स्लो मारने का। हो सकता है आपका काम बन जाएगा, तेज मारने में काम नहीं बनेगा। 1600-1700 की टारगेट लेके मार लेना, काम हो जाएगा। ये मेरा बेस्ट सजेशन है आपको। पार्था प्रोतिम गोगी फ्रॉम नाइजीरिया 1502 स्टॉक्स 15 ईरर पास। तो यही चीज चाहिए, हम 1505 ही मारेंगे, अगर 15 ईरर से कम है हम पास कर जाएंगे। हमें 1600, 2000, 2500 मारने का जरूरत भी नहीं है। रेलवे भी यही बोल रहा है, मिनिमम 1500 ईरर अगर 5% के नीचे है तो एनी हाउ कोई भी पास करेगा। पावेल फ्रॉम कोच बिहार 2012 स्टॉक 17 ईरर, बहुत बढ़िया। 1866 18 ईरर पास। तो यही मोशन और यही जो उसके साथ मारिएगा आपका रिजल्ट होगा, कोई रोकने वाला नहीं है। प्रदीप शर्मा 1853 स्टॉक 28 ईरर फेल कर गए। भाई 1700 ही मारो ना, क्या जरूरत है 1853 मारने का, अपना बेस्ट देने का प्रयास करो। 1676 मार रहे हैं, 27 ईरर है, कहां से ऐसे काम बनेगा। थोड़ा सा कंट्रोल कीजिए अपने आप ईरर को। प्रसन्नत गोस्वामी 2138 स्टॉक 21 ईरर पास कर गए। तो ये ध्यान रखना है कि ईरर को भी कंट्रोल करना है। 2000 मारिए और 15 ईरर लेके चलिएगा, आपका काम हो जाएगा। प्रोमित सुर कल्याणी 2307 14 ईरर, 2309 14 ईरर, 2482 20 ईरर, 2326 24 ईरर, 2219 14 ईरर, बहुत बढ़िया है। इसी प्रकार से प्रयास करना और अपना बेस्ट देकर निकलना। उम्मीद है कि आपका काम हो जाएगा, कोई रोकेगा नहीं। राहुल गुप्ता 1602 10 ईरर, 1624 18 ईरर, 1557 9 ईरर, बहुत बढ़िया। स्टॉक्स भी मेंटेन है और ईरर भी मेंटेन है, ये बहुत बड़ा बात है। और इसी प्रकार से इसी जोश में अपना एग्जाम देना, उम्मीद है कि आपका एग्जाम हो जाएगा, कोई रोकेगा नहीं। बहुत बढ़िया है। राजू कुमार पटना 2143 13 ईरर, 2331 13 ईरर, 2262 12 ईरर, 2324 9 ईरर। बस इसी मोशन में देकर निकलना राजू, एकदम बढ़िया जाएगा और अपना बेस्ट होगा और अपना बेस्ट देकर निकलना। बहुत बढ़िया, कीप इट अप, एकदम इसी तरीके से मार कर निकलना, कोई रोकने वाला नहीं है। रणधीर कुमार फ्रॉम रेलवे कॉलोनी शिवालय क्वार्टर नंबर 2075 18 ईरर, 1811 18 ईरर। तो ओवरऑल स्टॉक्स भी मेंटेन है, ईरर भी मेंटेन है, बहुत बढ़िया जाएगा। और इसी प्रकार से अपना मार कर निकलना, उम्मीद है कि कोई रोकेगा नहीं। 1500 स्टॉक 7 ईरर, ये कितना बड़ा बात है कि ऐसा मारने वाला 100,000 में 2-4 मिलेंगे, जो कि एकदम पूरा स्टॉक्स और ईरर को कंट्रोल करके चल रहा है। 1000 में 1, इसलिए अपना बेस्ट देना है, अपना बेस्ट देकर निकलना। रंजीत कुमार नवादा 1601 22 ईरर फेल कर गए, 1714 6 ईरर पास कर गए, 1599 15 ईरर पास कर गए, 1642 7 ईरर पास कर गए। तो इसी प्रकार से रंजीत अपना बेस्ट देकर निकलना और ईरर और स्टॉक्स दोनों को मेंटेन करके चलना। उम्मीद है कि आपका काम हो जाएगा, कोई नहीं रोकेगा। रवि कुमार फ्रॉम
मसूमनाद 1413 1455। मेरा बस यही सजेशन है, शुरू से ही तेज गति में मारना, तभी काम बनेगा, नहीं तो ऐसे काम नहीं बनेगा। और स्टार्टिंग से ही फुल मोशन में लेके चलना, क्योंकि आपका जो लड़ाई है वो आर या पार। रवि कुमार फ्रॉम पटना 1733 17 ईरर पास, 1677 30 ईरर। तो भाई रवि, ये ध्यान रखना कि जो आदमी पास ला सकता है वो मोटर में क्यों गया, तो ईरर को कंट्रोल करके चलना एकदम बेस्ट जाएगा। ठीक है। रवि रंजन कुमार पटना 2247 स्टॉक 24 ईरर पास, रवि रंजन कुमार पटना 2239 ईरर 12 ईरर पास। तो इसी प्रकार से मारना है, अपना बेस्ट देके निकलना, बहुत बढ़िया जाएगा। रविंद्र स्वारकर अमरावती 1832 स्टॉक 15 ईरर पास, 1973 9, 1807 में 30। तो ये जो 30 हुआ, इसको ध्यान देना है कि आखिर क्यों 30 हुआ था। इसी 30 का जो आपका माइंड में बैठा होगा कि हमने ये गलतियां की है, उस गलती को कंट्रोल करते हुए अपना एग्जाम हॉल में मारना। 1750 की टारगेट लेके चलना, उम्मीद है कि आपका काम बन जाएगा, कोई नहीं रोकेगा। इसलिए अपना बेस्ट देके निकलना है। रविंद्र स्वारकर, ओके, बेस्ट देके निकलना। रिंकू कुमार फ्रॉम नोएडा 1488 स्टॉक्स। तो रिंकू, मेरा यही सजेशन होगा आपको, शुरू से ही तेज गति में मारना। होना नहीं होना बात का चीज है, पर अपना बेस्ट देके निकलना, फुल पावर में मारना स्टार्टिंग से ही। क्योंकि आपने इतना मेहनत किया पर किसी में भी आपका काम नहीं बन पाया, तो अपना बेस्ट देना। रोहित जाट फ्रॉम भरतपुर 1520 ईरर। रोहित जाट जो भी हैं, आपका यही मैं बोलूंगा कि आप में क्षमता है निकालने का, तो अपना बेस्ट देने का प्रयास करना उस जगह। आप बॉर्डर लाइन पे बैठे हुए हैं, आप पास भी हो सकते हैं, फेल भी हो सकते हैं, पर अपना प्रयास करना कि आपका काम बन जाएगा। क्योंकि हो सकता है कि ये जो 20 ईरर, इसमें 8 10 12 ईरर जो है आपका हाफ में ही हो, तो आपका आराम से एग्जाम में हॉल में निकल जाएगा। तो अपना बेस्ट दे के निकलना है और अपना प्रयास करना बढ़िया देने का। रूपम गुवाहाटी 1352 स्टॉक्स, शुरू से ही मारना तेजी से, तभी काम बनेगा। सचिन कुमार फ्रॉम मुजफ्फरपुर 1598 स्टॉक 6 ईरर पास। यही जो रेशियो है सचिन, इसी ढंग से मारना, एकदम काम आपका हो जाएगा। संगलोसम अबेच्छा मिठाई न्यू दिल्ली, इतना कड़ा नाम है कि मैं तो पढ़ने में भी मुझे कंफ्यूजन हो रहा है। तो बस यही आपको सजेशन होगा, अगर एग्जाम देने जा रहे हैं तो पूरा तेज गति से मारेंगे, फास्ट टाइप, लेट सबमिट। बाकी तो जो है आपका खुद का मेहनत है। साहिल फ्रॉम पटना 1516 ईरर। एक ईरर अगर और नीचे होता तो हमारे पास भी पास थे, पर इतना मैं यही गारंटी दूंगा कि एग्जाम हॉल में आपका पास में आएगा, कोई रोकने वाला नहीं है, एकदम फर्स्ट क्लास जाएगा। प्रयास करना अपना बेस्ट देने का, क्योंकि आप बॉर्डर लाइन पर बैठे हुए हैं और बॉर्डर लाइन से उस पर जाना कोई बड़ा बात नहीं है। बेस्ट ऑफ लक, बहुत बढ़िया से मारना। समीर सरकार चंद्र पारा 1510 ईरर, 1518 ईरर। तो 1500 में 18 ईरर हुआ तो फेल कर गए, 1500 में 15 ईरर से नीचे लाना होगा। तो एग्जाम हॉल में प्रयास करना है कि 1500 एबव जितना हो सके रिटाइप करके निकालना और ईरर को कंट्रोल करके आपका बेस्ट होगा। संजीत कुमार चौबे पटना 1840 15 ईरर पास, 1749 14 ईरर पास। यही मोशन, इसी जोश के साथ मारना, कोई रोकने वाला नहीं है, आपका बेस्ट होगा, बहुत बढ़िया से मारना। सौरभ आनंद मुजफ्फरपुर 1728 59 ईरर। भाई 1600 ही मारो ना, 1500 मारो ना, ईरर को कंट्रोल करके चलो, तब काम बनेगा। और वहां पे ये मौका नहीं मिलेगा कि ईरर हो गया स्पीड कर दिए निकल गए बाहर। अपना बेस्ट देने का प्रयास करना और अपना बेस्ट मार के निकलना, बस यही मेरा सजेशन है। क्योंकि ज्यादा स्टॉक से नहीं है, 1500 1550 भी मारेंगे अगर ईरर कंट्रोल आपका काम हो जाएगा। क्योंकि यहां पर एक बार भी आपका पास में नहीं आया। ये है सौरभ सिंह फ्रॉम गाजियाबाद, देखिए 108 19 ईरर, 243 18 ईरर। तो अपना बेस्ट देना है और उम्मीद है कि आपका काम होगा और प्रयास करना थोड़ा सा ईरर को कंट्रोल करके मारने का, एकदम बढ़िया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। शशांक कुमार फ्रॉम खगड़िया 1495 39 ईरर। शशांक, थोड़ा सा तो है कि दिक्कत है, क्योंकि ईरर का रेशियो आपका ज्यादा है। प्रयास करना अपना बेस्ट देने का, ठीक है। शिव शंकर कुमार जहानाबाद 1425 स्टॉक, शुरू से ही फास्ट मारने का प्रयास करना, तभी काम बनेगा। शिव शंकर कुमार 2009 स्टॉक। देखिए जैसी ये ऐसा कैसे हुआ कि इतना बड़ा रेशियो, एक में आपने 2009 मार दिया और एक में 1499। तो हो सकता है कि आपको एग्जाम हॉल में 5457 वाला ही पैसेज टाइप का मैटर आ जाएगा, तो आपका काम बन जाएगा। तो इसलिए अपना बेस्ट देके निकालना और प्रयास करना अपना बेस्ट मारने का, ठीक है। किसी भी तरह से एकदम आपको निकालना है, अपना कोशिश करके। शुभम फ्रॉम बोगाई गांव 2140 स्टॉक 24 ईरर पास। तो शुभम, मेरा बस यही सजेशन होगा कि थोड़ा सा ईरर को कंट्रोल करके चलना बाबू, तो काम हो जाएगा, ईरर कंट्रोल करना। शुभम कुमार दिल्ली, ये बहुत बड़ा बात है कि आप इतना स्टॉक्स मार कर भी फेल कर रहे हैं,
क्योंकि इरर का संख्या आपका ज्यादा है। तो मेरा बेस्ट सजेशन होगा भाई 1500-1600 ही मारो, पर इरर को कंट्रोल करके चलो, कोई नहीं काम देने वाला है। इतना स्पीड रह के भी आप फेल कर रहे हैं, ये कितना बड़ा बात है। और ये मौका कितना मुश्किल से मिला है, लाखों लाख लड़का को आपने छाटा है, तो आप जाके बैठे इस जगह। तो बस यही सजेशन होगा, स्पीड स्लो करके मारना आपका बेस्ट होगा। एकदम याद रखना मेरी बात कि स्पीड को स्लो करके मारना। 1600 भी अगर मार दोगे 15 इरर 16 इरर होगा तो काम हो जाएगा आपका। सुबोदास कोलकाता 1514 इरर पास, एकदम यही मोशन इसी जज्बे के साथ मारिएगा, आपका काम होगा। सोनू पाठक फ्रॉम पटना 2005 21 इरर पास। तो यही चीज तो है, एक इरर स्टॉक्स कंट्रोल में है। सोनू मंडल जल पाईगुड़ी 16 से 1 19 इरर, 16 इरर होता पास था। पर इतना मैं जानता हूं कि एग्जाम हॉल में आप पास करेंगे। आपका जो है कि ये परफॉर्मेंस बोल रहा है, अपना बेस्ट देने का प्रयास करना, बस यही मेरा सलाह है। सौमित नाग फ्रॉम कोलकाता, आप में क्षमता है पास करने का, अपना बेस्ट देकर निकालने का प्रयास कीजिएगा। बस मेरा यही सजेशन है। आप बॉर्डर लाइन पर बैठे हुए, किसी भी समय आपका काम बन सकता है, इसलिए अपना बेस्ट देकर निकालना। इरर को 15 के नीचे करोगे आपका काम हो जाएगा। शुभम डे फ्रॉम माक्यूम 1588 स्टॉक्स 20 इरर फेल कर गए, 1607 स्टॉक्स 13 इरर पास कर गए। तो प्रयास यही करना है भाई कि आप जो है ना 1500 1550 तक पहुंच सकते हैं। तो इरर को कंट्रोल करके चलना, तो स्टार्टिंग से ही आपका काम हो जाएगा। आप अपना बेस्ट देके निकालना। सुभाष चौहान भोपाल, जितना ताकत लगा के मारना हो मार लेना अगर एग्जाम हॉल जा रहे हो तो। सुबोध रंजन कुमार कटिहार, क्षमता है निकालने का, अपना प्रयास करना, अपना बेस्ट देने का तो प्रयास करना, इरर को कंट्रोल करके चलना, आपका काम हो जाएगा। सुमन कुमार लखीसराय 2253 26 इरर, 2233 26 इरर, 2242 34 इरर। तो इसलिए है कि सुमन लखीसराय आपका बेस्ट है, और अपना बेस्ट देना, उम्मीद है कि आपका काम बनेगा और एकदम बेस्ट होगा आपका, कोई रोकने वाला नहीं है। सुमित शर्मा फतेहाबाद 2660 7 इरर, यही जो सर यही जज्बे के साथ एग्जाम हॉल में जाइएगा और मार के निकलिएगा, आपका काम बन जाएगा। सुनील प्रधान गुवाहाटी 16 से 1 स्टॉक 28 इरर 1589। तो भाई सुनील प्रधान गुवाहाटी, एक ही सजेशन है मेरा कि थोड़ा सा स्लो करके मारना, इरर को कंट्रोल करके चलना, आपका काम हो जाएगा। बस मेरा बेस्ट सजेशन है आपको। सुरेश सिलचर 1487 10 इरर, सुरेश सिलचर, यही आपको मैं बताना चाह रहा हूं कि आपके पास क्षमता है। देखिए यही क्षमता जो उधर नहीं दिख रहा था, देखिए यहाँ दिख रहा है। तो आप क्या कि आराम से एग्जाम हॉल में निकाल सकते हैं, वहां तो रिटाइप है। तो जितना प्रयास होगा उतना कवर करना, और इरर को कंट्रोल में आपका, और यही इरर आपका काम करेगा। तो एकदम बस बेस्ट अपना देकर निकलना है। ओके। सूर्यदत्त टाइगर मास 2168 स्टॉक्स 32 इरर पास, 2148 स्टॉक्स 40 इरर फेल। तो भाई मेरा ये सजेशन है कि 2000 का ही टारगेट लो, इरर को कंट्रोल करके चलना, आपका काम हो जाएगा। ये बेस्ट सजेशन दे रहा हूं, इरर को कंट्रोल करके चलना, 2000 नहीं 1900 स्टॉक्स हो, बस उतना ही पे काम कर लेना, आपका काम हो जाएगा। सुशील टिंगोड़िया आगरा 2234 स्टॉक 41 इरर फेल कर गए। भाई सुशील टिंगोड़िया, मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि 2000 स्टॉक्स का ही टारगेट ले लेना, 1700 का करना, 1800 का करना, आपका काम हो जाएगा। पर इरर को कंट्रोल करके चलना, तब होगा काम, नहीं तो ऐसे नहीं काम होगा। इरर स्टॉक्स दोनों मेंटेन चाहिए। स्वर्णदीप राजवंशी जलपाईगुड़ी 1744 13 इरर, बहुत बढ़िया। यही चीज तो चाहिए, अपना बेस्ट देना और अपना बेस्ट देकर निकालना। बस इरर को कंट्रोल करना, इरर हमेशा 15 के नीचे होना चाहिए, आपका काम हो जाएगा। इरर कंट्रोल में अगर रहेगा कोई रोकने वाला नहीं है, और ऐसे भी आपका काम हो जाएगा। बस धैर्य पूर्वक मारना। उज्जवल कुमार घोष पूर्णिया 1515 इरर पास। तो उज्जवल, बस मेरे आपको यही सजेशन है कि ये जो 5462 नंबर टेस्ट आपने मारा है, इसी प्रकार से एग्जाम हॉल में मारना, आपका काम हो जाएगा। इरर को 15 के नीचे रखना, 1500 से विभव जितना जा सके प्रयास करना, आपका काम होगा और 100% होगा। उपेंद्र कुमार रांची 1730 स्टॉक्स 8 इरर पास। तो इसी ढंग से मारना उपेंद्र रांची, आपका काम होगा, कोई रोकेगा नहीं। विकास कुमार कटिहार 1480 99 इरर। तो विकास, बस यही सजेशन होगा, जितना ताकत लगा के मारना मार लेना, इरर को कंट्रोल करके काम बन सकता है। ठीक है। यादव नितेश कुमार सूरत, बस मैं यही बोलने वाला हूं कि अंत भला तो सब भला। ये हमारे लास्ट स्टूडेंट थे फ्रॉम सूरत, 1608 इरर। ये बहुत बढ़िया बात है और आपने बहुत बढ़िया मारा। अब मैं आप लोग सबको बस यही थोड़ा सा और एक सजेशन देना चाह रहा हूं कि एग्जाम हॉल में जब आप घुसेंगे, जब आपको सेंटर में कीबोर्ड सिस्टम मिलेगा, तो जो डेमो का टाइम है वो तो बहुत कम मिलता है, पर प्रयास करना कि उस डेमो में अपने कीबोर्ड को चेक कर लेना। प्लस क्या है कि कीबोर्ड में कोई कोई की थोड़ा सा फंसता है,
तो देखना कि अगर वो कि बीच में दबाने से काम कर जाता है तो उसको आप बीच में दबा के काम कर लेना, क्योंकि कीबोर्ड बदलने के चक्कर में मत रहना भाई। अगर कीबोर्ड फुल्ली काम नहीं करता तब आप बदल लेना, उसमें मैं कुछ नहीं बोलूंगा। पर अगर कीबोर्ड थोड़ा सा बीच में दबाने से काम कर रहा है, कीबोर्ड को बदलना मत, अपना बेस्ट देकर निकलना। और जितने भी स्टूडेंट हैं जो हमारे बॉर्डर लाइन पे बैठे हुए हैं वो अपना बेस्ट देने का प्रयास करना। जो 700, 800, 900 पे बैठे हुए हैं, 1000 पे बैठे हुए हैं, 1200 पे बैठे हुए हैं, 1300, 1400 पे बैठे हुए हैं, आप स्टार्टिंग से ही फास्ट लेके चलना, ईरे को कंट्रोल करके। अगर होना है तो उसी में होगा, नहीं तो कोई उपाय नहीं होगा। और बाकी लोग जो 1700, 1800, 1900, 2000 मार रहे हैं, अगर मोड टाइम एक बार भी आया है तो अपना बेस्ट देने के लिए थोड़ा सा स्पीड को स्लो करना और अपना बेस्ट मारना, मेरा यही सजेशन होगा। बाकी जय हिंद, जय भारत, और अपना पूरा ताकत लगाना। और अगर आपको लगता है कि आरकेसी ने आपको सपोर्ट किया है, कुछ भी 1% भी लगता है, तो इस वीडियो को लाइक करना। और लाइक का जो मेरा ये कमेंट है कि अगर आप लाइक करते हो तो मेरे से आपका ये वादा किया जा रहा है कि आप एग्जाम हॉल में अपना बेस्ट देकर निकलने का एक मुझसे रिटर्न वादा ले रहे हैं कि हाँ सर हम अपना बेस्ट देकर निकलेंगे। और आपको अपना बेस्ट देकर निकलना भी पड़ेगा, क्योंकि आपने जो ये मेहनत किया है, आपको आज ये मेहनत दिखाने का समय आ गया है। और बस अगले कुछ घंटों के बाद आपके पास जो सिस्टम वहां मिलेगा, और जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको जो स्क्रीन मिलेगा वो आरकेसी से डिफरेंट नहीं रहेगा। बस मैं यही बोलने जा रहा हूं। आपको ये एहसास नहीं होगा कि हम कहीं और बैठे हुए हैं, आपके पास एहसास होगा कि आप आरकेसी पे बैठे हुए हैं और अपना बेस्ट देकर निकलना। और जितना भी मैंने सभी को सजेशन दिया है, एक एक स्टूडेंट को आप अपना बेस्ट देने का प्रयास करना और अपना बेस्ट करके निकलना। इसलिए लाइक बटन जरूर दबाना। मेरा आपसे यही एक बीट है, ये इसको बोलता है कि मैं आपको टारगेट दे रहा हूं, नहीं तो मन में एक यही लगा रहेगा कि सर ने बोला था और हमने नहीं किया। और हम बोलते कि जो अगर मेहनत किया होगा तो उसका एग्जाम हॉल में अच्छा जाएगा। और अपना बेस्ट देने के लिए आपको वो ताकत लगा देना है जो कि आज तक आपने इतना पढ़ने में लगाया। कितना कष्ट से आपका ये रिजल्ट हुआ होगा ये आप खुद को जान रहे होंगे और आपके जैसे स्टूडेंट जान रहे होंगे। तो इस मौका को व्यर्थ में नहीं जाने देना। बस मेरा यही सजेशन होगा कि अपना बेस्ट देकर निकलना, चाहे उसके लिए आपको जो भी मेहनत करना पड़े। और एग्जाम हॉल में कोई भी अगल बगल के लड़के से बात नहीं करना, सिर्फ स्वयं से स्वयं। वहां पे एवरीवन आपका दुश्मन है, ठीक है, एवरीवन आपका दुश्मन है। आपको उससे ऊपर अपना बढ़िया निकालने के लिए जितना भी मेहनत करना होगा कीजिएगा, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक और अपना बेस्ट देके निकलना। थैंक यू।